क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि आपके सामने कोई जम्हाई ले ले तो आपको भी कुछ सेकंड में जम्हाई आने लगता है? इसके पीछे का कारण ये होता है कि हमारे दिमाग में खास कोशिकाएं होती हैं जिन्हें मिरर न्यूरॉन्स कहा जाता है। ये न्यूरॉन दूसरे लोगों के हरकतों को देखकर हमारे दिमाग में भी वैसा रिएक्शन पैदा कर देता है। यही वजह है कि जब कोई व्यक्ति जम्हाई लेता है तो उसके आसपास के लोगों को भी जम्हाई आ सकता है। मज़ेदार बात यह है कि कुछ लोगों को जम्हाई के बारे में पढ़ने या सोचने से भी उन्हें जम्हाई आ जाता है। सबसे मज़ेदार बात यह है कि आप बताएं, वीडियो देखते समय आपको जम्हाई आया या नहीं? आया हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं और नहीं आया हो तभी भी कमेंट में ज़रूर बताएं।